Say hi. We are at the Grassi Lake and we are hiking with family on the New Year Eve. Say this, we've almost... My legs are gonna fall off. My kids are saying that his legs is going to fall. 2 किलोमीटर की हाइक करने के बाद आपको व्यू दिखाते हैं. ग्रासी लेक टॉप पे ऑलमोस्ट पहुंच गए हम. मैं आपको जूम करके व्यू दिखाता हूँ हम कहाँ से हाइक करके पहाड़ों से और कहाँ पे पहुँचे हैं. ये गाड़ियाँ खड़ी हैं, वहाँ से हम हाइक करके चले हैं. ऑलमोस्ट 2 किलोमीटर की हाइक है पहाड़ के ऊपर और जंगल और पहाड़ में से घूमते घूमते अब हम यहाँ पहुँचे हैं. दिस इज़ जस्ट अमेजिंग. मैं आपको भी एक लेक दिखाता हूँ जो बिल्कुल ग्रीन टर्कॉइज है और पानी भी फ्रीज नहीं हुआ. देखिए, look at the different colors that you get, man, in this one lake. Different colors.